बोलो मम्मी। नहीं मम्मी बोलो। मम्मी मम्मी मम्मी। नहीं नोई नोई। बेटे भी नहीं। कटोरे कटोरे मिठू को रोटी दो। मिठू को दो। अरे बोलो नहीं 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 नहीं, हमको नहीं सुनना, हमको ये सब नहीं सुनना, हमको सुनना क्या? नहीं कटोरे कटोरे। नहीं नहीं ये नहीं, नहीं ये भी नहीं। इधर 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 देखो। ए फिर सुनो ना, कटोरे कटोरे मिठू को रोटी दो। कटोए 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 मिठू को रोटी दो। नहीं मिठू को नहीं, बोलो कटोरे कटोरे मिठू को रोटी दो। अरे नहीं और कटोए कटोए मिठू को रोटी दो। मिठवा जीत गया। हम तुम जीत गया तो अरे जैसे जैसे सुनो ना मिठवा, अरे नहीं काटना नहीं, उधर सुनो ना, पहले उधर सुनो ना। काटेगा काटेगा काटेगा। जैसे गाड़ी चालू करने के लिए पहले थोड़ा इधर उधर टक टुक इंजन नहीं स्टार्ट करना होता, वैसे मिठवा भी ऐसे ऐसा फिर करके उसके बाद स्टार्ट किया, इंजन ऐसा चालू हुआ, गाड़ी फिर शुरू हो गया ऐसे। उसके बाद जाके गाड़ी रुका कहाँ पे, मम्मी मिठू को रोटी दो। मम्मी मिठू को सुनो, बोलो ऐसे मम्मी मिठू को रोटी दो। मम्मी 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 नहीं मम्मी कटोरी कटोरी मिठू को रोटी दो। आज तुमको सिखा सिखा के रहेंगे। सो गाइज मेरा एग्ज़ाम होने की वजह से मैं 2 दिन से वीडियो नहीं डाल रहा था, इसलिए थोड़ा सा माफ़ करना, नहीं तो मैं कमिटमेंट करके चला जाता हूँ कि रेगुलर वीडियो आएगा, लेकिन क्या करें यार, एग्ज़ाम भी देना ज़रूरी है। क्या मिठू बोलो ना ऐसे, मम्मी मिठू को रोटी दो। बोलो मम्मी मिठू को रोटी दो। मम्मी मिठू को रोटी दो। मिठू को रोटी दो। मम्मी मम्मी मिठू को रोटी दो। सुनो ना तुम, सुनेगा तुम, बोलो मम्मी कटोए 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 मिठू को दो। मिठू को दो कटोए कटोए। कॉपी करो, ऐसे नहीं, रुको ना, हम तुमको सिखा रहे हैं ना। आज मैं मिठवा को सिखा रहा हूँ, आज तुम्हारा क्लास है, आज तुम्हारा नाइट क्लास चल रहा है। सुनो ना रे मिठवा, ऐसे करो, नहीं ऐसे नहीं, कर रहे हो सही कर रहे हो। हाँ हाँ फिर से करते हैं। तुमको हम क्या तुमको हम सीटी मारना सिखा रहे थे? हाँ मिठू ऐसे करो।
मिठुआ काटने के लिए मेरे तरफ धीरे धीरे बढ़ रहा है आगे। कटोगे तुम? अच्छा नहीं, अरे बबल्स है, बबल्स निकाल दो। अरे बाप रे, नहीं। हम कहाँ से दे? कटोए बोलो। नहीं, कटोरे बोलो। कटोए। मम्मी मीठू को रोटी दो। कटोए बोलो ना रे मिठुआ, कितना भुकवाते हो तुम यार। तुमको सब आता है लेकिन तुम जानबूझ के नहीं बोल रहे हो। इसमें हंसने का क्या था रे मिठुआ? कैसे ये वाला कैसे बोला? एक बार फिर से बोलो। अरे मिठू, मम्मी रे मिठू। अरे इतना प्यार से मत बोलो मिठू। काट उठ के अरे तुम टीचर को काटते हो? तुमको हम सिखा रहे कि नहीं? तुमको सिखा रहे ना, तो हम मिठू को सिखा रहे कि नहीं? बाय मिठू, बाय।